हाय दोस्तों, कैसे हो आप सब। पिछले वीडियो में हमने सीखा था N, P, Q, R के साउंड्स। आज हम सीखेंगे नेक्स्ट कॉन्सोनेंट लेटर्स S, T, V और W। चलिए शुरू करते हैं। ये है लेटर S। S का साउंड होता है स, जैसे स से सन, स से स्नेक। अब देखते हैं लेटर T। T का साउंड होता है ट, जैसे ट से टैप, त से ट्री। नेक्स्ट है लेटर V। V का साउंड होता है व, जैसे व से वैन, व से वायोलिन। और ये है लेटर W। W का साउंड होता है व, जैसे व से वॉच, व से विंडो। चलिए अब सभी साउंड्स एक साथ बोलते हैं। स, ट, व। आप भी इन लेटर्स को बोलकर प्रैक्टिस कीजिए। आज हमने सीखा S, T, V और W के साउंड्स। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए कीप अपस्किलिंग, कीप ग्रोइंग, बाय।